मेरे जिंदगी में दर्द तो बहुत है मगर किसी को दिखाया नहीं। मेरे जिंदगी में दर्द तो बहुत है मगर किसी को दिखाया नहीं। जो बिना देखे समझ सके खुदा ने ऐसा किसी को बनाया नहीं। और जो मेरे हमसफर थे कभी न जाने क्यों छोड़ गए वो मुझे। जो मेरे हमसफर थे कभी न जाने क्यों छोड़ गए वो मुझे। क्या मजबूरी थी उनकी या फिर कसूर क्या था मेरा, ये बताया नहीं।